हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। क्या आप में ये सब अलामतें हैं, मसलन सर दर्द, बुखार, आंखों में दर्द, नज़ला, ज़ुकाम? तो इसके हल के लिए जो हम आपके लिए लाए हैं एक बहुत ही मुफीद ड्रिंक। अस्सलाम वालेकुम। हम अपने चैनल में आपको खुशामदीद कहते हैं। तो गाइस, हम आपके लिए लाए हैं देसी जुशांदा। अगर आपको खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, सर में दर्द, जितने भी मसाइल हैं आज इस वीडियो में हल होंगे। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, वीडियो को स्किप मत करेगा, इसमें आप ही का फ़ायदा है। तो गाइस, देखिए हम लाए हैं एक ऐसा जुशांदा जो कि आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होने वाला है। यानी कि ये आपकी बजट में बहुत ही फिट है, इसकी प्राइस भी बहुत ही कम है। ये देखें गाइस, हमने लिया मरहबा कंपनी का जुशांदा। ये निबाताती चाय है। ये जो है ना फ्लू खांसी के लिए मुफीद है, नाक और हल्का के वर्म और ख़राश में आराम देता है। ये देखिए सब कुछ लिखा हुआ है, ये बहुत ही हर्बल है। ये देखें बहुत ही मुफीद जुशांदा है ये देखें, ये इसमें तमाम चीज़ें जो है ना देसी है। ये देखें निशान, हर्बल टी का लाजमी देखिएगा। ये देखें बहुत ही फ़ायदेमंद है, जितने भी मसले हैं वो हल होंगे। इसकी प्राइस भी बहुत ही कम है। ये देखिए इसकी प्राइस जो है ना, इसकी प्राइस है 60 रुपये। आप देख सकते हैं, ये देखें बजट में आपके फिट है। हम आपको जो है ना खोल के भी दिखाएंगे, इसमें जो जो चीज़ें ऐड है वो देख के। बनवशा, गाउ ज़ुबान, अनाब, सपिस्तान, मिलट्ठी, ख़त्मी, खबाजी, ये जो है ना तमाम चीज़ें इसमें शामिल है। ये देखें यहाँ पे बनी भी हुई है। ये देखिए अब हम जो है ना आपको खोल के भी दिखाएंगे कि कैसे बनाना है, वो भी आपको बताएंगे। ये देखिए हमने खोल लिया है। ये देखिए अंदर से कुछ ये इस तरह से निकलेगा। ये देखिए इसमें एक जो है ना छोटे से शापर में ये देखिए ये चीज़ें निकली हैं। ये उनाब है। ये देखिए कितनी सारे उनाब है, यानी कि इसमें खोल के भी दिखाएंगे। ये देखिए ये इस शक्ल में जो है ना निकले हैं। ये देखें गाइस, ये जो है ना हमें अंदर से जो है ना गरमाइश देंगे आपको जिस्म को। ये देखिए हम खोल के दिखा रहे हैं आपको। ये देखिए अंदर से जो है ना ये कुछ इस तरह से निकलेगा। ये देखिए तमाम जो है ना ये इसमें शामिल है जड़ी बूटियाँ। आप देख सकते हैं कितनी सारी इसमें जड़ी बूटियाँ शामिल हैं। ये देखिए ये जो हमने लिया हुआ है ये टुकड़ा, ये मिलट्ठी है। ये खांसी, नज़ला, ज़ुकाम के लिए बहुत ही मुफीद है। और ये तमाम जो चीज़ें हैं ना बहुत ही ज़बरदस्त है। आप देख सकते हैं, ये देखें कोई इसका साइड इफ़ेक्ट नहीं है, आप यूज़ कर सकते हैं, कोई मसला नहीं है। ये देखें महंगे महंगे दवा इस्तेमाल करके आप तंग आ चुके हैं। तो ये देखिए एक गिलास जो है ना हमने पानी लिया है और इसमें जो है ना हम ये जुशांदा ऐड करेंगे। ये देखें गाइस, एक चम्मच जो है ना हमने इसमें डालना है। इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। छोटे बच्चे, बूढ़े, मर्द, ख़वातीन सब यूज़ कर सकते हैं, कोई पाबंदी नहीं है। अपनी मर्ज़ी से जो है ना हम ऐड करेंगे। अगर हम एक गिलास ऐड करेंगे तो उसमें जो है ना मोटापे की में देखें मिलट्ठी जो है ना हम इसमें डाल देंगे, क्योंकि हमने एक गिलास ही इसमें शामिल करना है। एक बंदे के लिए जो है ना ये एक गिलास काफ़ी है। वैसे आपकी मर्ज़ी है, आप जितने बंदों के लिए बनाएं तो अपनी मर्ज़ी से जो है ना बना सकते हैं। ये देखिए हमने 2 इसमें जो है ना उनाब शामिल करना है, ज़्यादा नहीं करना, क्योंकि एक ही गिलास है, एक बंदे के लिए है। देखिए अब इसको जो है ना हमने इसमें भिगोना है पानी में। आप देख सकते हैं इसका रिज़ल्ट जो है ना आपको 100% मिलेगा,
کیونکہ اس میں تمام جو ہے نا سارے کے سارے دیسی اجزاء شامل کیے گئے ہیں، کوئی کیمیکل نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے اس میں۔ یہ دیکھیں ساری کی ساری جڑی بوٹیاں ہیں جو کہ ہماری ہیلتھ کے لیے بہت ہی فائدہ مند ہے۔ تنگ آ چکے ہیں دوائیں کھا کھا کے، تو یہ جو ہے نا آپ کے لیے لکی ثابت ہونے والی ہے۔ یہ ہربل جوشاندہ جو ہے نا بہت ہی جو ہے نا کمال کا ہے۔ میں نے خود یوز کیا ہے تو میں نے سوچا آپ کے ساتھ بھی شیئر کر دیتے ہیں۔ یہ دیکھیں اب جو ہے نا ہم اس کو بنائیں گے 20 منٹ کے لیے، ہم جو ہے نا اس کو بوائل کریں گے تاکہ یہ اچھی طرح سے بوائل ہو جائے اور اپنی رنگت بھی جو ہے نا اس کے اچھی طرح سے نکل آئے، تمام اجزاء اچھی طرح سے مکس ہو جائیں۔ دیکھیں گائز آپ یوز کریں اسے، دن میں 3 مرتبہ کریں یا 2 مرتبہ، تو اس کے اچھے رزلٹ آپ کو ملیں گے۔ پہلی ہی خوراک سے جو ہے نا آپ کو فائدہ مل ہی جائے گا۔ یہ دیکھیں پیور جو ہے نا ہربل ہے یہ ڈرنک۔ جتنے بھی آپ کے مسائل ہیں، کھانسی، نزلہ، زکام، فلو، بخار کے مریض بھی اسے یوز کر سکتے ہیں، جو موٹاپے کے شکار ہے وہ بھی یوز کر سکتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں گائز ہمارا جو ڈرنک ہے نا جوشاندہ وہ تیار ہو چکا ہے۔ یہ دیکھیں گرم گرم ہے یہ دیکھیں اسے یوز کرنے کے بعد آپ فریش فیلنگ محسوس کریں گے۔ یہ دیکھیں اب جو ہے نا ہم اس کو جو ہے نا ایک چھلنی کی مدد سے جو ہے نا چھان لیں گے، چاہے تو آپ اسے ایسے بھی یوز کر سکتے ہیں، اس کے بھی اچھے ہی نتائج ملیں گے۔ صبح اٹھنے کے بعد آپ فریش فیلنگ محسوس کریں گے۔ یہ دیکھیں ایک چھلنی لی ہے ہم نے، اس کو چھان لینا ہے، چھلنی سے چھانے یا پھر ایسے پیے یہ آپ کی مرضی ہے، رزلٹ دونوں کے ایک ہی ہے، کوئی پابندی نہیں ہے جیسے آپ پئیں۔ یہ دیکھیں گائز اب ہمارا ڈرنک جو ہے نا جوشاندہ جو ہے وہ تیار ہو چکا ہے۔ یہ دیکھیں موٹاپے کے شکار جو ہے وہ بھی پی سکتے ہیں اس سے، کوئی پابندی نہیں ہے۔ یہ دیکھیں اچھی طرح سے جو ہے نا یہ تیار ہو چکا ہے۔ اس کا کلر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا کھلا کھلا اس کا رنگ آیا ہے۔ تو گائز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔